सीधे सामने जाइए, सीधे आइए, थोड़ा सा टेढ़ा है, फिर वापस घूमिए, जाइए, फिर आइए। दर्द कहाँ पे भी सबसे ज़्यादा है? पीछे बताइए, ऐसे पीछे घूम जाइए, पीछे पीछे ऐसे घूम जाइए, किधर सबसे ज़्यादा दर्द है? अभी 10 में से कितना दर्द होगा? 10 में से 10 दर्द है? फिर वापस जाइए, फिर तेज़ी से आइए, फिर वापस जाइए। अभी 10 में से कितना पेन है? एक ही बचा है लगभग। 10 में से 1 है, बाकी 90% आराम है। ठीक है, बैठ के देखना चाहिए, बैठ के भी देख सकते हैं। खड़े होइए। अभी कोई दर्द? अभी तो दर्द नहीं है, एकदम नहीं दर्द है? चलने में थोड़ा सा पैर दर्द आगे है। पीछे करिए, कोई दिक्कत नहीं है? ठीक है।